दोस्तों, यह गाय बहुत गरीब है, जंगल से लकड़ी काटती है और फिर शहर में ले जाकर बेचती है और फिर उससे अपना गुजारा करती है। लेकिन एक दिन जब वह शहर में लकड़ी बेच रही होती है, तभी कुछ बंदर आकर उसकी लकड़ी जमीन पर गिरा देते हैं और गाय को परेशान करते हैं। गाय रोती हुई टेलीफोन बूथ के पास जाकर पुलिस को फोन करती है। पुलिस आती है और गाय पुलिस को रोकर सारी बात बता देती है। पुलिस उसकी बात मान लेते हैं। पुलिस वाले बंदरों को हथकड़ी लगाकर ले जाते हैं। अरे ये क्या, आपने इस गरीब गाय के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?